अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्द्यशिरोधिनि वासिनि विष्णुविलासिनि जिष्णुनुते भगवति हेशितिकण्ठकुटुम्बिनि भूरि कुटुम्बिनि भूरि कृते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते। इसका अर्थ है, हे हिमालय राज की कन्या, विश्व को आनंद देने वाली, नंदी गणों के द्वारा नमस्कृत, गिरिवर विंध्याचल के सिरों पर निवास करने वाली, भगवान विष्णु को प्रसन्न करने वाली, इंद्रदेव के द्वारा नमस्कृत, भगवान नीलकंठ की पत्नी, विश्व में विशाल कुटुंब वाली और विश्व को संपन्नता देने वाली, हे महिषासुर का मर्दन करने वाली भगवती, अपने बालों की लता से आकर्षित करने वाली, पर्वत की पुत्री, तुम्हारी जय हो, तुम्हारी जय हो, जय हो। दूसरा श्लोक है, सुरवर वर्षिणी दुर्धर धर्षिणी दुर्मुख मर्षिणी हर्षरते त्रिभुवन पोषिणी शंकर तोषिणी किल विषमोषिणी घोषरते धनुजनि रोषिणी दितुसुतरोषिणी दुर्मुदशोषिणी सिन्धुसुते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते। इसका अर्थ है, देवों को वरदान देने वाली, दुर्धर और दुर्मुख असुरों को मारने वाली और स्वयं में ही हर्षित प्रसन्न रहने वाली, तीनों लोकों का पोषण करने वाली, शंकर को संतुष्ट करने वाली, पापों को हरने वाली और घोर गर्जना करने वाली, दानवों पर क्रोध करने वाली, अहंकारियों के घमंड को सुखा देने वाली, समुद्र की पुत्री, हे महिषासुर का मर्दन करने वाली, अपने बालों की लता से आकर्षित करने वाली, पर्वत की पुत्री, तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। अब आगे देखते हैं तीसरे श्लोक की ओर। अयि जगदम्ब मदम्ब कदम्ब वनप्रियवासिनि हासरते शिखरि शिरोमणि तुंग हिमालय शृंगनिजालय मध्यगते मधु मधुरे मधुकैटभ गंजिनि कैटभ भंजिनि रासरते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते। इसका अर्थ है, हे जगत माता, मेरी माँ, प्रेम से कदम के वन में वास करने वाली, हास्य भाव में रहने वाली, हिमालय के शिखर पर स्थित, अपने भवन में विराजित, मधु की तरह मधुर मधुकैटभ का मद को नष्ट करने वाली, महिष को विदीर्ण करने वाली, सदा युद्ध में लिप्त रहने वाली, हे महिषासुर का मर्दन करने वाली, अपने बालों की लता से आकर्षित करने वाली, पर्वत की पुत्री, तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। बढ़ते हैं चौथे श्लोक की ओर। अयि शतखंड विखंडित रुंड वितुंडित शुंड गजाधिपते रिपुगज दंड विदारण चंड पराक्रम शुंड मृगाधिपते निज भुज दंड निपातित खंड विपातित मुंड भटाधिपते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते। इसका अर्थ है, शत्रुओं के हथियार को सूंड से काटने वाली और उनके 100 टुकड़े करने वाली, जिनका सिंह शत्रुओं के हाथियों के सर अलग अलग टुकड़े कर देता है, अपनी भुजाओं के अस्त्रों से चंड और मुंड के शीश काटने वाली, हे महिषासुर का मर्दन करने वाली, अपने बालों की लता से आकर्षित करने वाली, पर्वत की पुत्री, तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। अब बढ़ते हैं पांचवें श्लोक की ओर। अयि रणदुर्मुद शत्रुवधोदित दुर्धर निर्जर शक्तिभृते चतुर विचार धुरीन महाशिव दूत कृता प्रथमाधिपते
दुरित दुरी है दुराशय दुर्मति दानव दूत कृतांत मते। जय जय हे महिषासुर मर्दिनी रम्य कपर्दिनी शैलसुते। इसका अर्थ है रण में मदोमद शत्रुओं का वध करने वाली, अजर अविनाशी शक्तियाँ धारण करने वाली, प्रथम नाथ शिव की चतुराई जानकर उन्हें अपना दूत बनाने वाली, दुर्मति और बुरे विचार वाले दानव के दूत के प्रस्ताव का अंत करने वाली, हे महिषासुर का मर्दन करने वाली, अपनी बालों के लता से आकर्षित करने वाली पर्वत की पुत्री तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। अब बढ़ते हैं छठे श्लोक की ओर। अयि शरणागत वैरी वधूवर वीर वराभय दाय करे। त्रिभुवन मस्तक शूल विरोधि शिरोधि कृतामल शूल करे। दुमि दुमि तामर धुंदुभिनाद महो मुखरी कृत दिग्म करे। जय जय हे महिषासुर मर्दिनी रम्य कपर्दिनी शैलसुते। इसका अर्थ है शरणागत शत्रुओं की पत्नियों के आग्रह पर उन्हें अभय दान देने वाली, तीनों लोगों को पीड़ित करने वाले दैत्यों पर प्रहार करने योग्य त्रिशूल धारण करने वाली, देवताओं की दुमी दुमी की ध्वनि से सभी दिशाओं में व्याप्त करने वाली, हे महिषासुर का मर्दन करने वाली, अपने बालों की लता से आकर्षित करने वाले पर्वत की पुत्री तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। अब बढ़ते हैं सातवें श्लोक की ओर। अयि निज हुड कृति मात्र निराकृति धूम्र विलोचन धूम्रसते। समर विशेषित शोणित बीज समुद्भव शोणित बीज लते। शिव शिव शंभ निशुंभ महाहवतर्पित भूत पिशाच रते। जय जय हे महिषासुर मर्दिनी रम्य कपर्दिनी शैलसुते। इसका अर्थ है मात्र अपनी हुंकार से धूम्रलोचन राक्षस को धुएं के समान भस्म करने वाली, युद्ध में कुपित रक्त बीज के रक्त से उत्पन्न अन्य रक्त बीजों का रक्त को पीने वाली, शुंभ और निशुंभ दैत्यों की बलि से शिव और भूत प्रेतों को तृप्त करने वाली, हे महिषासुर का मर्दन करने वाली, अपने बालों की लता से आकर्षित करने वाली पर्वत की पुत्री तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। अब बढ़ते हैं आठवें श्लोक की ओर। धनुरनुसंग रणक्षण संग परिस्फुरदंग नटत कटके। कनक पिसंग पृषटक निसंग रसद भड़ श्रृंग हता बटुके। कृत चतुरंग बलच्छितिरंग हटत बहुरंग रटत बटुके। जय जय हे महिषासुर मर्दिनी रम्य कपर्दिनी शैलसुते। इसका अर्थ है युद्ध भूमि में जिनके हाथों के कंगन धनुष के साथ चमकते हैं, जिनके सोने के तीर शत्रुओं को विदीर्ण करके लाल हो जाते हैं और उनकी चीख निकालते ही चारों प्रकार की सेनाओं, हाथी, घोड़ा, पैदल रथ का संहार करने वाली, अनेक प्रकार की ध्वनि करने वाले बटुकों को उत्पन्न करने वाली, हे महिषासुर का मर्दन करने वाली, अपने बालों की लता से आकर्षित करने वाली पर्वत की पुत्री तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। बढ़ते हैं 9वें श्लोक की ओर। सुर ललना तथेई तथेई कृताभिनयोदर नृत्य रते। कृत कुकुथा कुकुथो गडदादिक ताल कुतूहल गान रते। धुधुकुट धुक्कुट धिंधिमिति ध्वनि धीर मृदंग निनाद रते। जय जय हे महिषासुर मर्दिनी रम्य कपर्दिनी शैलसुते। इसका अर्थ है देवांगनाओं के तत् था थेई थेई आदि शब्दों से युक्त भाव में नृत्य में मग्न रहने वाली, कुकुथ अडी विभिन्न प्रकार की मात्राओं वाले ताल वाले स्वर्गीय गीतों को सुनने में लीन, मृदंग की धुधुकुट धीमी आदि गंभीर ध्वनि सुनने में
लिप्त रहने वाली, हे महिषासुर का मर्दन करने वाली, अपने बालों की लता से आकर्षित करने वाली पर्वत की पुत्री, तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। अब आगे बढ़ते हैं 10वें श्लोक की ओर। जय जय जप्य जय जय शब्द परस्तुति तत्पर विश्वनुते, झण झण झिम झिम झिंकृत नूपुर सिंचित मोहित भूतपते, नटित नटार्ध नटी नटनायक नटित नाट्य सुगान रते, जय जय हे महिषासुर मर्दिनि रम्य कपर्दिनि शैलसुते। इसका अर्थ है जय जयकार करने और स्तुति करने वाले समस्त विश्व के द्वारा नमस्कृत, अपने नूपुर के झनझन और झिमझिमी शब्दों से भूतपति महादेव को मोहित करने वाली, नटी नटों के नायक अर्धनारीश्वर के नृत्य से सुशोभित, नाट्य में तल्लीन रहने वाली, हे महिषासुर का मर्दन करने वाली, अपने बालों की लता से आकर्षित करने वाली पर्वत की पुत्री, तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। अब बढ़ते हैं 11वें श्लोक की ओर। ऐ सुमनः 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 सुमनो हर कांतियुते, क्षिति रजनी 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 करवक्रवृते, सुनयन विभ्रमर रभ्रमर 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 रभ्रमराधिपते, जय जय हे महिषासुर मर्दिनि रम्य कपर्दिनि शैलसुते। इसका अर्थ है आकर्षक कांति के साथ अति सुंदर मन से युक्त और रात्रि के आश्रय अर्थात चंद्र देव की आभा को अपने चेहरे की सुंदरता से फीका करने वाली, काले भौरों के समान सुंदर नेत्रों वाली, महिषासुर का मर्दन करने वाली, अपने बालों की लता से आकर्षित करने वाली पर्वत की पुत्री, तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। अब बढ़ते हैं 12वें श्लोक की ओर। सहित महाहव मल्ल मतल्लिक मल्लित रल्लिक मल्लरते, विरचित वल्लिक पल्लिक मल्लिक झिल्लिक भिल्लिक वर्गवृते, शीतकृत फुल्ल समुल्ल सितारुण तल्लज पल्लव सल्ललिते, जय जय हे महिषासुर मर्दिनि रम्य कपर्दिनि शैलसुते। इसका अर्थ है महायोद्धाओं से युद्ध में चमेली की पुष्पों की भांति कोमल स्त्रियों के साथ रहने वाली तथा चमेली की लताओं की भांति कोमल भील स्त्रियों से जो झिंगुरों की झुंड की भांति घिरी हुई है, चेहरे पर उल्लास से उत्पन्न, उषा काल के सूर्य और खिले हुए लाल पुष्प के समान मुस्कान वाली, महिषासुर का मर्दन करने वाली, अपने बालों की लता से आकर्षित करने वाली पर्वत की पुत्री, तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। अब आगे बढ़ते हैं 13वें श्लोक की ओर। अविरल गंड गलन मद में दुर्मत्त मतंगज राजपते, त्रिभुवन भूषण भूत कला निधि रूप पयो निधि राजसुते, ऐशुद तीजन लालस मानस मोहन मंथर राजसुते, जय जय हे महिषासुर मर्दिनि रम्य कपर्दिनि शैलसुते। इसका अर्थ है जिसके कानों में अविरल मद बहता रहता है, उस हाथी के समान उत्तेजित हे गजेश्वरी, तीनों लोकों के आभूषण, रूप सौंदर्य, शक्ति और कलाओं से सुशोभित, हे राजपुत्री, सुंदर मुस्कान वाली, स्त्रियों को पाने के लिए मन में मोह उत्पन्न करने वाली, मनमथ कामदेव की पुत्री के समान, हे महिषासुर का मर्दन करने वाली, अपने बालों की लता से आकर्षित करने वाली पर्वत की पुत्री, तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। अब आगे बढ़ते हैं 14वें श्लोक की ओर। कमल दलामल कोमल कांति कलकलितामल भाल लते, सकल विलास कला निलया क्रम केलि चलत कल हंस कुले, अलिकुल संकुल कुवल मंडल मौलि मिलब्ध कुलालि कुले, जय जय हे महिषासुर मर्दिनि रम्य कपर्दिनि शैलसुते।
इसका अर्थ है जिनका कमल दल पंखुड़ी के समान कोमल, स्वच्छ और कांति से युक्त मस्तक है, हंसों के समान जिसकी चाल है, जिनसे सभी कलाओं का उद्भव हुआ है, जिनके बालों में भंवरों से घिरे कुमुदनी के फूलों और बकुल पुष्प सुशोभित हैं, उन महिषासुर का मर्दन करने वाली, अपने बालों की लता से आकर्षित करने वाली पार्वती की पुत्री तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। आगे बढ़ते हैं 15वें श्लोक की ओर। कर मुरली रव विजित कूजित लज्जित कोकिल मंजुमते, मिलित पुलिंद मनोहर गुंजित रंजित शैल निकुंज गते, निज गण भूत महासबरी गण सद्गुण समृत केलितले, जय जय हे महिषासुर मर्दिनि रम्य कपर्दिनि शैलसुते। इसका अर्थ है जिनके हाथों की मुरली से बहने वाली ध्वनि से कोयल की आवाज़ भी लज्जित हो जाती है, जो खिले हुए फूलों से रंगीन पर्वतों से विचरती हुई पुलिंद जनजाति के स्त्री के साथ मनोहर गीत जाती है, जो सद्गुणों से संपन्न सबरी जाति की स्त्रियों के साथ खेलती है, उन महिषासुर का मर्दन करने वाली, अपने बालों की लता से आकर्षित करने वाली पर्वत की पुत्री जय हो, जय हो, जय हो। अब देखते हैं 16वें श्लोक को। कटितट पीत दुकूल विचित्र मयूख तिरस्कृत चंद्र रुचे, प्रणत सुरासुर मौलि मणुष फुरदन सुलसन्नख चंद्र रुचे, जित कनकाचल मौलि मदोर्जित निर्भर कुंजर कुंभ कुचे, जय जय हे महिषासुर मर्दिनि रम्य कपर्दिनि शैलसुते। इसका अर्थ है जिनकी चमक से चंद्रमा की रोशनी फीकी पड़ जाए, ऐसे सुंदर रेशम के वस्त्रों से जिसकी कमर सुशोभित है, देवताओं और असुरों के सिर झुकने पर उनके मकुट के मणियों से जिनके पैरों के नाखून चंद्रमा की भांति दमकते हैं, और जैसे सोने के पर्वतों पर विजय पाकर कोई हाथी मदोन्मत्त होता है, वैसे ही देवी के वक्ष स्थल कलश की भांति प्रतीत होते हैं, ऐसे ही महिषासुर का मर्दन करने वाली, अपने बालों की लता से आकर्षित करने वाली पर्वत की पुत्री तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। अब बढ़ते हैं 17वें श्लोक की ओर। विजित सहस्त्र करैक सहस्त्र करैक सहस्त्र करैक नुते, कृत सुर तारक संगर तारक सुनु सुते, सुरथ समाधि समान समाधि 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 सुजात रते, जय जय हे महिषासुर मर्दिनि रम्य कपर्दिनि शैलसुते। इसका अर्थ है सहस्त्रों दैत्यों के सहस्त्रों हाथों से सहस्त्रों युद्ध जीतने वाली और सहस्त्रों हाथों से पूजित सूर तारक अर्थात देवताओं को बचाने वाला, उत्पन्न करने वाली, उसका तारकासुर के साथ युद्ध करने वाली, राजा सुरथ और समाधि नामक वैश्य की भक्ति से समान रूप से संतुष्ट होने वाली, हे महिषासुर का मर्दन करने वाली, बालों की लता से आकर्षित करने वाली पार्वती की पुत्री तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। अब देखते हैं 18वें श्लोक को। पद कमलम करुणानिलये वरिवस्यति योनुदिनं सुशिवे, अयि कमले कमलानिले कमलानिलयः स कथं न भवेत्, तव पदमेव परम पदमित्यनुशीलयतो मम किं न शिवे, जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्य कपर्दिनि शैलसुते। इसका अर्थ है जो भी तुम्हारे दयामय पद कमलों की सेवा करता है, हे कमला, वह व्यक्ति कमला निवास कैसे ना बने। हे शिवे, तुम्हारे पद कमल ही परम पद है, उनका ध्यान करने पर भी परम पद कैसे नहीं पाऊंगा। हे महिषासुर का मर्दन करने वाली और बालों की लता से आकर्षित करने वाली पर्वत की पुत्री तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो।
अब देखते हैं 19वें श्लोक को। कनकलसत्कर सिंधु जलय रेणु सिंचित ते गुण रंग भुवम भजति सखिं न सची कुच कुंभ तटी परिरंभ सुखानुभुवम तौ चरणम शरणम करवाणि न तावरवाणि निवासि शिवम जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते। इसका अर्थ है, सोने के समान चमकते हुए नदी के जल से जो तुम्हारे रंग भवन में छिड़काव करेगा, वह सची इंद्राणी के वक्ष से आलिंगित होने वाले इंद्र के समान सुखानुभूति क्यों नहीं पाएगा। हे वाणी महासरस्वती, तुम में मांगल्य का निवास है। मैं तुम्हारे चरणों में शरण लेती हूँ। हे महिषासुर का मर्दन करने वाली, बालों की लता से आकर्षित करने वाली पार्वती की पुत्री, तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। अब देखते हैं 20वें श्लोक को। तव विमलेन्दुकुलं वदनेन्दुमलं सकलं ननुकूलयते किं पुरहूतपुरेन्दुमुखी सुमुखीभिरसौविमुखी क्रियते मम तु मतं शिवनामधने भवती कृपया किमुतु क्रियते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते। इसका अर्थ है, तुम्हारा निर्मल चंद्र समान मुख चंद्रमा का निवास है, जो सभी अशुद्धियों को दूर कर देता है। नहीं तो क्यों मेरा मन इंद्रपुरी की सुंदर स्त्रियों से विमुख हो गया है। मेरे मत के अनुसार तुम्हारी कृपा के बिना शिव नाम के धन की प्राप्ति कैसे संभव है। हे महिषासुर का मर्दन करने वाली, बालों की लता से आकर्षित करने वाली पार्वती की पुत्री, तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो। अब बढ़ते हैं 21वें श्लोक की ओर। अयि मयि दीन दयालुतया कृपयैव त्वया भवितव्यमुमे अयि जगतो जननी कृपयासि यथासि तथानुमितासि रते यदुचितमत्र भवत्युरिरी कुरुता दुरुतापमपाकुरुते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते। अर्थात, हे दीनों पर दया करने वाली उमा, मुझ पर भी दया कर ही दो। हे जगत जननी, जैसे तुम दया की वर्षा करती हो, वैसे ही तीरों की भी वर्षा करती हो। इसलिए इस समय जैसा तुम्हें उचित लगे वैसा करो। मेरे पाप और ताप दूर करो। हे महिषासुर का मर्दन करने वाली, बालों की लता से आकर्षित करने वाली पर्वत की पुत्री, तुम्हारी जय हो, जय हो, जय हो।